डॉक्टर, हाँ, डार्क पैचेस अराउंड द नेक, ये विटामिन B3 की डिफिशियंसी से हो सकता है, जिसे हम नायसिन भी कहते हैं, लेकिन एक बार इंसुलिन रेजिस्टेंस चेक करवाना ज़रूरी है। क्रैक्ड लिप कॉर्नर्स, ये अक्सर होता है जब बॉडी में आयरन की कमी या विटामिन B2 एंड B12 की कमी होती है। ड्राई एंड रफ स्किन, इसका मतलब है आपको एसेंशियल फैटी एसिड्स, विटामिन A एंड विटामिन E की ज़रूरत है। स्लो वाउंड हीलिंग, बहुत कॉमन है अगर आपकी बॉडी में जिंक, विटामिन C या प्रोटीन की कमी हो। थैंक यू।